असलम मैं समीना मिस फ्रॉम मौलाना आज़ाद हाई स्कूल प्रश्न क्रमांक तीन भाषा अभ्यास जो आठ मास के लिए रहता है ये वीडियो इतना नवी और दसवीं के बच्चों के लिए है मराठी संयुक्त विषय के लिए तो छोटा सा वीडियो है बेटा आप देख लो समझ लो प्रश्न क्रमांक तीन विभाग क्रमांक तीन भाषा अभ्यास जिसमें पहला सवाल है व्याकरण घटकावर आधारित काल ओढ़ लिहा मतलब आपको वर्तमान काल भूतकाल और भविष्य काल जो भी काल है ना वो पहचान के लिखना है दोनों भी आपको काल पहचानना है हे पेन का ही सा वजनदार आहे अभी आहे इसका मतलब होता है वर्तमान काल तो ये पहला जुमला वर्तमान काल है दूसरा है इतिहासाची एक परिक्रमा पूर्ण झाली यहाँ पे झाली है बेटा इतिहासाची एक परिक्रमा पूर्ण झाली झाली मतलब हो गई तो ये जो है जुमला भूतकाल में है तो भूतकाल बताया गया पहला वर्तमान काल है दूसरा भूतकाल में जुमला है तो दो मास इसके लिए है फिर दूसरा सवाल है वाक्य प्रचार जोड़ियों में आपको सवाल का जवाब लिखना है तोंड देने अभी तोंड देने इसका मतलब होता है मुकाबला करना तो यहाँ पे उसका समानाती शब्द जो है ना सामना करने से होता है तोंड देने सामना करने नेक्स्ट है जीवापाड़ प्रेम करने मतलब बहुत मोहब्बत करना तो इसका मतलब होता है खूब प्रेम करने तो ये आपको जोड़ियों में सवाल का जवाब लिखना है फिर नेक्स्ट है शब्द संपत्ति समानाती शब्द लिया पहला शब्द है दिन तो दिन का आप दिवस लिखेंगे मेघ मेघ का आप ढग लिखेंगे मेघ मतलब बादल और ढग मतलब भी बादल होता है फिर नेक्स्ट देखो पुढ़ शब्दातील अक्षरापासन अर्थपूर्ण दोन शब्द तैयार करा मिरवणूक अभी मिरवणूक में कौन कौन से शब्द छुपे हुए हैं जैसे र एक शब्द है फिर व र एक शब्द है फिर र व एक शब्द होता है मीर एक शब्द होता है तो जो मीनिंगफुल शब्द है उसी को बना के आपको लिखना है फिर आगे खाली दिलेला शब्दापासन अचूक शब्द सॉरी खाली दिलेला शब्दातुन तो अचूक शब्द ओणखा अभी कठिन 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 ऐसे कुछ बताया गया है तो इसमें से जो है ना कठिन जो है कौन सा है ये वाला कठिन है ओके कठिन ओके फिर विराम चिन्ह नावे लिहा यहाँ पे पहला जो है ना प्रश्न चिन्ह है और ये दूसरा जो है ये उद्गारवाचक चिन्ह है पहला प्रश्न चिन्ह और दूसरा उद्गारवाचक चिन्ह थैंक यू